और जैसा कि आपको कहा था कि रात को कैंपिंग में बॉनफायर करेंगे, तो इस वक्त बॉनफायर हमने स्टार्ट कर दिया है और बहुत ही मज़ा आ रहा है। इसकी वजह ये है कि जब जंगल हो और जंगल में मंगल किया जाए तो मज़ा तो आता है। इस वक्त जंगल में मौजूद हैं हम और आग जला ली है यहाँ पर। ये देखिए, आपको नज़र आ रही है। और अभी हम यहाँ पे कुकी डो करेंगे, यानी ये कि यहाँ पर एक आपको मैं दिखाऊंगी जब वो होगा। और इसके अलावा ये पीछे हमारा कैंप आपको नज़र आ रहा है। और हैं तो हम इस वक्त जंगल में, लेकिन हमसे कुछ फासले पर पूरे ये जो एरिया है ये सारा आप समझ लीजिए कि इस वक्त ऑक्यूपाइड है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी फैमिलीज़ के साथ यहाँ पर बॉनफायर करने और कैंपिंग करने आए हुए हैं। यहाँ पे ये एक नई चीज़ नहीं है, बल्कि ये यहाँ की रूटीन है। और ये जो स्पेस है ये गवर्नमेंट की तरफ से ये एश्योरिटी दी जाती है कि यहाँ पर सिर्फ सब लोग जो भी आना चाहे वो आ सकता है। It's a plastic. This is not. This is a burnable plastic, and so be fast. Oh, that looks good, Kevin. ये देखिए जी, इस पर ये बहुत ही मज़े की कुकीज़ जो हैं वो बन रहे हैं। रामजी से पूछते हैं कि कैसा लग रहा है। ये क्योंकि रामजी की फर्स्ट टाइम है कैंपिंग, तो कैसा लग रहा है आपको? मज़ा आ रहा है? सीरियसली बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसकी रीज़न ये है कि आप नेचर के बहुत करीब होते हैं। आप मोबाइल, लैपटॉप, नेट, स्पेशली इंटरनेट की दुनिया से बहुत दूर आ जाते होते हैं। तो यहाँ पे एक जो खामोशी है, आप नेचर के बहुत करीब हैं। कोई भी आज की इस गहमा गहमी लाइफ की वो जो चीज़ें हैं वो आपके पास नहीं है, तो आप बहुत पुरसकून है, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ये जी, अब हमने ये गाड़ी की हेडलाइट्स ऑन कर ली, हमने कहा ज़रा थोड़ा नज़र आ जाए। या क्योंकि आग जला के हम लोग बैठे हैं और गाड़ी की लाइट्स में हम लोग रिकॉर्डिंग करने जा रहे हैं। इन्होंने पूछा कि कैसा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। नेचर के आप बहुत ज़्यादा करीब होते हैं। सेल फ़ोन ऑफ है हमारे, वाईफाई नहीं चल रहा, इंटरनेट से बहुत दूर हैं, लैपटॉप, ये इस तरह की जितनी भी एक्टिविटीज़ आपके सारा दिन आपका ले जाती होती हैं, उससे बहुत दूर एक खामोशी, एक नेचर के बहुत करीब, यकीन मानिए ऐसा लगता है कि सारी ज़िंदगी अपनी यहीं पे गुजार रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर जो पाकिस्तान में वो आमतौर पर ऐसा रिवाज इसलिए नहीं है कि वहाँ पे ये इस तरह की जो तफरी है उसको तफरी शायद नहीं समझा जाता, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इस कैंपिंग में, और बहुत सारी जगह हैं यहाँ पर कैंपिंग की, लोग महीनों के लिए आते हैं, मंथ्स के लिए। और छोटे छोटे बच्चे हैं, वो इतना एंजॉय करें क्योंकि उनको बचपन से तरबियत दी जाती है, बचपन से ही सिखाया जाता है इसको, उनके लिए ये बहुत बड़ी इन्जॉयमेंट है। और ये भी एक बहुत अच्छी बात है, अभी शान जी बता रहे थे ये बात कि ये यहाँ पे अगर शायद पाकिस्तान में, इंडिया में कहीं पर कोई ये जगह ऐसी होती तो वो अभी तक जो बहुत रिच क्लास होती है वो यहाँ पे जो है वो ऑक्यूपाई कर चुकी होती है, और सिर्फ वही लोग आ पाते हैं। लेकिन यहाँ पर ये मेक श्योर किया जाता है कि जो भी आना चाहे, वो चाहे किसी भी क्लास से ताल्लुक़ रखता है, वो यहाँ पे आके रह सकता है और कैंपिंग कर सकता है। सो इट इज़ वंडरफुल एक्सपीरियंस। और सिर्फ आग नहीं है या हम लोग नहीं हैं यहाँ पे। थैंक यू सो मच।